गुड मॉर्निंग गाइस। तो जैसा कि आप लोग को पता है ये गुड्स ट्रेन है, तो आइए आप लोग को आज इस ट्रेन के मैनेजर का रूम दिखाते हैं कि ये देखने में कैसा होता है अंदर से। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक सामने हैंड ब्रेक होता है, जस्ट उसी के बगल में एक टॉयलेट होता है जो, और इसी के जस्ट अपोजिट साइड में एक और चेयर लगी होती है जो कि गार्ड बैठ के सिग्नल देते हैं आने जाने वाली ट्रेनों को। और इसके बैक साइड में इतनी जगह होती है कि गार्ड आराम से बोर होने पर टहल सकते हैं। तो थोड़ा बहुत घूमने फिरने के बाद इस कोच में मैं उतर जाता हूँ नीचे, और जैसे ही मैं घर जाने के लिए नीचे उतरा, डबल ईएमडी के साथ एक मालगाड़ी फुल स्पीड से अपने इस ट्रेन को सिग्नल देते हुए पास हो गई। तो बस आज के दिन का यही छोटा सा एक्सपीरियंस था, मैंने सोचा क्यों ना शेयर कर दिया जाए। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।